मेरी बात सुने, आप झूठ नहीं बोलना, अपनी ईमानदारी से बात करनी है, ठीक है ना। सच में बात बताना, जानवर व्यापारी से जानवर सस्ता मिलता है या गाँव के लोगों से सस्ता मिलता है? जानवर व्यापारी से सस्ता मिलता है या गाँव के लोगों से सस्ता मिलता है? अपनी ईमानदारी से बात कर रही होगी। व्यापारी से सस्ता मिलता है, अपनी ईमान से कह रहे हैं। बात सुने, अच्छा चुप, मेरी बात सुने। आप जानवर किधर से लेके आते हैं? इलाके से लेके आते हैं, गाँव के लोगों से लेके आते हैं। गाँव के लोगों से आपको जानवर सस्ता मिलता है, बाहर का मिल जाता है? अच्छा, जो दोस्त इतना दूर से हैं तो हम किससे लेके आते हैं? गाँव के लोगों से लें या व्यापारी से? और आपके सामने मेरे भाई और जानवर आपको दिखा रहा हूँ। और जो चीज़ मेरे भाई, मैं आपको बात बताता हूँ, सच में बात बताता हूँ, क्योंकि मैंने उसे अपनी ईमानदारी से मैंने कहा आप बताएं। और जानवर किससे लेना चाहिए? और व्यापारी से, गाँव के लोग से। वो बंदा, वो मालिक जो है उसको हटा दिया, लेकिन वो उन्होंने कहा आप इसको छोड़ दें। और क्योंकि मैं बात करता हूँ सीधी से साफ़ सुथरी बात करता हूँ मेरे भाई, ऐसे कोई भी आपको आदमी वीडियो बना के नहीं दिखाएगा। इनका जो रेट है वो आदमी बताए ना बताए, उनकी अपनी चीज़, उनकी अपनी मर्जी है। लेकिन गाँव के लोगों से अल्हम्दुलिल्लाह जानवर बारे का, मतलब मेरी 100% यही कोशिश होती है मैं जानवर लेके दूँ, गाँव के लोगों से लेके दूँ, बारे का लेके दूँ मेरे भाई जानवर। और जिम्मेवारी और गारंटी का। और व्यापारी भी किसी से खरीद के आगे आपको दे देते हैं, आपको दे देते हैं, लेकिन जानवर थोड़ा महंगा मिलता है यार। नहीं भाई, मेरी बात सुनो, जो मेहमान होता है ना, इतना दूर से आता है ना, व्यापारी जानवर थोड़ा महंगा देता है, क्योंकि उसने रोज़ी लेनी होती है। मैं सच में बात करूँगा, झूठ नहीं बोलूँगा। नहीं भाई, ये आपके जानवर, मेरे जानवर, देखिए मेरी बात सुनो, आपके जानवर है ना, आपके भेड़े हैं ना, आपने पैसे नहीं भरे हुए, जब पैसे भरे हुए, व्यापारी ने पैसे भरे हुए। व्यापारी नुकसान नहीं करता, व्यापारी मुनाफा लेता है। जानवर जली गए हो, हाँ, तो कोई इरादा सेल करने का ना हो सी ना, हाँ। पंजी वाली चीज 50। नहीं भाई, जो यहाँ पे लोग लेके आते हैं, मंडी में लेके आते हैं, उनकी बात करो। हाँ, वो माल सस्ता दे दें। अच्छा, गाँव के लोग जो सेल करने वाले यहाँ पे मंडी में आएंगे, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। नहीं होता ना, हाँ, वो नहीं सस्ता दे। नहीं, उनके बहुत डबल ट्रिपल रेट मांग लेते हैं। बेचने का इरादा होंगे वो सस्ता दे दे। ठीक हो गया। देखिए आपके सामने अनीब भाई जैसे आपके सामने बता रहे, इनका इरादा सेल करने का है। 4 भेड़े लेके आया है और ये दे रहा है कितने की? 25-25 हज़ार की आपके सामने। अच्छा, गब्बा ने खा ली है? कितना टाइम के? 4 कितने सुबह में है? दूसरा सुबह मुंह से क्या है? 4 दांत है आपके सामने मेरे पे। और ऐसे बात करनी चाहिए जो मैं आपको पूछ के आगे बात कंफर्म करने लगा हूँ, और ऐसे बात करनी चाहिए। ऐसा कोई भी आपको वीडियो बना के नहीं दिखाएगा, ना ऐसा कोई जज्बे से बोलेगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज मेरे दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक गाँव की और मंडी में मेरे भी पहुँचा हूँ। जो गाँव के मंडियाँ लगती हैं ना, मैंने कहा यार कोशिश करूँ मैं अपने भाइयों को ना वो मंडियाँ चेक कराऊँ, गाँव के मंडियों के रेट क्या है। वैसे आपको डेरा गाजी खान के शहर की मंडियाँ मैं आपको दिखाता हूँ, और आसपास जो भी मंडियाँ लगती हैं ना वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। क्यों ना मैंने सोचा यार मैं अपने भाइयों के पास जाऊँ, और यहाँ के मैंने सोचा यार वीडियो बना के अपने भाइयों को, दोस्तों को दिखाऊँ यहाँ के क्या रेट जा रहे हैं, और ये मंडी कहाँ पे लगी हुई है, आज दिन कौन सा, सारी ना तफसील मेरे भी आपको इस वीडियो में इंशाल्लाह डिटेल के साथ आपको बताऊँगा। वीडियो मेरे दोस्त आपने सिर्फ मुकम्मल देखनी होगी। देखें यार, ये भेड़ें खड़ी हैं, ये किसी और की भेड़ी हैं, मेरी भेड़ें नहीं हैं। और इन भेड़ों के मुताबिक मैं आगे मालिक से पूछूंगा, मालिक जो कहेगा ना उसके मुताबिक आगे बात शेयर करूंगा। उनकी क्या डिमांड करता है, गब्बा ने खा लिया है, जो भी है ना, मुख्तलिफ आपको लाटें भी आपको दिखाऊंगा, मुख्तलिफ आपको रेट भी आपको मिलेंगे मेरे में। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। वीडियो आपने मुकम्मल देखनी होगी। अगर आप दोस्त गोट फार्मिंग करना चाहते हैं मुंदरी भेड़ों की ना, क्योंकि आप दोस्तों को पता होगा जैसे अभी कुर्बानी का सीज़न जा रहा है, हर बंदा ना कुर्बानी के सीज़न पर तवज्जो देने लगा, कुर्बानी का सीज़न लगा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अभी भेड़ों की रेट बहुत अल्हम्दुलिल्लाह मुनासिब है, मुझे तो मुनासिब लगता है, बाकी हर किसी की अपनी मर्जी है मेरे भाई। क्योंकि मैं आपको मजबूर में नहीं करता, आपको ये सब कहता हूँ मेरे भाई आप बिज़नेस करें, अपने बिज़नेस में, अपने कारोबार में बहुत ही बरकत है, क्योंकि ये है भी बरकत वाला काम, सुन्नत वाला काम है। जो नया बंदा है मैं उनको गुजारिश करता हूँ मेरे भाई, आप मुंदरी भेड़ों की गोट फार्मिंग करें। अगर आपको पता नहीं है, आप जाके बकरियाँ खरीदते हैं, बकरियों के लिए हाँ यार बकरियाँ भी ठीक है, लेकिन उनके लिए मुश्किलात बहुत है, उनको ज़्यादा टाइम देना होता है, उसके लिए बीमारियाँ भी उनके में ज़्यादा होती हैं। ये हार्ट होती है बकरी, ये भेड़े,
भेड़े सर्दी गर्मी ये जहाँ भी रखें ये एक रख सकते हैं, इलाका बर्दाश्त करते हैं, सर्दी गर्मी बर्दाश्त करते हैं, भूख प्यास भी बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन रेट में मुनासिब होती है। इनकी ना भेड़ों के मैं फ़ायदे आपको बताता हूँ, और जो इनके फ़ायदे हैं वो मैं आपको तफसील से इंशाल्लाह मेरे भी आपको बताऊँगा। आप आएँ डेरा गादी का मुंद्रा कोट फार्म पर आप आएँ, इंशाल्लाह मेरे भी आपकी सोच से ज़्यादा आपको इज़्ज़त मिलेगी। जो वीडियो में रेट सुनते हैं ना उनसे मैं इंशाल्लाह मज़ीद में इनमें कमी पेशी हो सकती है। जो दोस्त लेना चाहते हैं ना मुझे सिर्फ वही कॉल करें। बाकी चस्के पाल जैसे मादरा चाहता हूँ मेरे पे बहुत लोग ऐसे होते हैं जो चस्का लेते हैं, रेट वगैरह पूछते हैं, सारी बात पूछते हैं, एक तफसील से बताते हैं, फिर आगे कहते हैं यार हम आपको बताएंगे यार चस्के पाल जैसे मादरा चाहता हूँ। बाकी रेट वगैरह मैं आपको सारा वीडियो में आपको डिटेल के साथ आपको बताया हुआ है मेरे भाई। बाकी अगर मालूमात लेना चाहते हैं, आप कोट फॉर्मेट करना चाहते हो वो भी हमसे इंशाल्लाह राय ले सकते हैं, जितना हमें इल्म होगा इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे। बाकी बाइक कैमरे से सारी तफसील इंशाल्लाह मैं भाइयों से मिलवाता हूँ, आपको बताते हैं। अच्छा मेरे भाई ये लाट आपके सामने खड़े हुए बाइक कैमरे से ना आपको ये जानवर आपको दिखा रहा हूँ, और पूरी लाट की ना आपको तफसील आपको मालिक से पूछ के बताऊँगा टोटल ये भेड़ें कितनी हैं और कौन सी नस्ल आ रही है, गब्बन है खालिया, जो भी सूरत हाल है ना मैं आपको एक एक बात इंशाल्लाह मेरे भी अल्लाह के हुक्म से मैं आपको मालिक से पूछ के बताऊँगा। आप वीडियो मुकम्मल मेरे भी आप बाकी अपने थ्रू किसी जानवर का रेट भी आपको नहीं बताऊंगा, मालिक से पूछूंगा, मालिक जो रेट इनके बताए जो डिमांड बताए ना उसके मुताबिक इंशाल्लाह मेरे भी अल्लाह के हुक्म से मैं आपको बताऊंगा। आप भेड़ों की नस्ल की पहचान करें मेरे भी, आप इनकी खूबसूरती आप इनकी चेक करने होगी, ये कौन सी नस्ल आ रही है और ये कितने सूए में है मेरे भेड़े, और एक के बाद इंशाल्लाह मैं आपको बताता हूँ। मंडी सबसे पहले बताते हैं मंडी कहाँ की है। आज की मंडी महंगी लग रही है, आपको सस्ती लग रही है, ये भी आपने थोड़ा मुझे अपना तफसील से आपको बताना होगा। आप इनके नकोड़े दिखा दो यार, नकोड़े दिखाएं इनके, आपने इनके मेरे भी नकोड़े, आप इनका फेस मेरे भी आपने चेक करना होगा, ये चीज़ लाजम देखा करें मेरे भाई। और देखिए ना आपके सामने इनके पास माशाल्लाह अच्छी भेड़ें खड़े हुए हैं, क्योंकि इन्होंने ब्रीडिंग अच्छी करवाई है, लेकिन जानवर अच्छे माशाल्लाह अच्छे खड़े हुए हैं। बाकी सारे दोस्तों को मैं ये कहता हूँ मेरे भाई, आप ना सिर्फ क्या क्या करें, ब्रीडर अच्छा छोड़ा करें, भेड़ें नॉर्मल ख़रीदा करें, इसमें आपको फ़ायदा होता है। अच्छा भाई से मिलते हैं हम, भाई क्या मालूमात आपको देते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, भाईजान ये कहाँ की मंडी है? छोटे ज़रीन। आज दिन कौन सा है? जुम्मे का दिन है, छोटी ज़रीन मंडी लगी हुई है। अच्छा बाकी और मैं आपको जानवर दिखाता हूँ आपके सामने, ये भी माशाल्लाह 3 जानवर खड़े, उनका वो थोड़ा वो नाराज़ हो गया क्योंकि मैं उनको पता है सच में बात बताना। देखिए मेरे भैया मंडी में तो आपको पता है धोखे भी होते हैं, फ्रॉड भी होते हैं, लेकिन धोखे फ्रॉड से मैं कभी भी आपको नहीं ले जाने दूंगा, लेकिन उसमें आपको बचाऊंगा, उशार करूंगा। लेना देना नसीब की बात, जहाँ तुम्हारा दिल मुतमईन है आप उधर से खरीदारी करें, लेकिन वो भेड़ों के मैं आपको रेट आपको बताऊं मेरे भी बहुत मुनासिब है, लेकिन वो जितना भी बताया उनके बता देना, लेकिन भेड़ों के रेट अलहमदुलिल्लाह मुनासिब जायज़ है। आप ये देख के मेरे भी आपके सामने ये भी माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी वाले और कक्की भेड़ अलहमदुलिल्लाह खड़ी हुई। आप इनकी खूबसूरती, आप इसकी हाइट और लेंथ मेरे भी आपने इनके जानवर की खुद चेक करनी होगी, इनका क्या रेट होना चाहिए, क्या खूबसूरती है, सारी बात ना मालिक से पूछ के बताएंगे। 2-3 जानवर अलहमदुलिल्लाह इनके पास खड़े, आप जानवर की खूबसूरती आप ये चेक करना होगी मेरे को। चीज़ें देखें अल्हम्दुलिल्लाह, जो दोस्त गोट फार्मिंग करना चाहता है ना, जानवर ख़रीदना चाहता है, भेड़ें लेना चाहता है ना, सिर्फ एक बार मुझे कॉल करें, इंशाल्लाह मेरे भी आपकी सोच से ज़्यादा आपको इज़्ज़त मिलेगी, आपकी सोच से इंशाल्लाह ज़्यादा आपको जानवर वारे का और मुनासिब इंशाल्लाह आपको मिलेगा। सिर्फ आप मुंद्रा कोट फार्म पर डेरा गादी खां पे हैं। अच्छा भाईजान कितनी भेड़ें हैं? आप सबसे पहले बताएं मंडी कहाँ की है? अच्छा छोटी ज़रीन लगती है, जुमेरात वाले दिन, जुमे वाले दिन लगती है। आज ये मंडी महंगे सस्ते, सच में बताना, झूठ नहीं बोलना। अच्छा अच्छा ये जानवर ईद के बाद मैं कम से कम 40,000। अच्छा 25,000 बताया। देखिए 4 जानवर आपको सामने बता रहे, लाख रुपए के ये बता रहे, देने कितने के हैं ये फाइनल? लाख रुपए के 4 जानवर। ये देखें, एक ये बेड खड़ी है, दो एक ये 2 और 3 4 25,000 आपके सामने माल है, खुद अपने मुंह से रेट बता रहे। माशाल्लाह रेट अच्छा है, मुझे बहुत पसंद आया है। अच्छा भाईजान बात सुने, झूठ नहीं बोलना, सच में बात बतानी। जो इतना दूर से मेहमान आता है ना, उनको व्यापारी से जानवर लेना चाहिए या गाँव के लोगों से लेके दें? सच में बात बताना, झूठ नहीं बोलना। मैं ये कह रहा हूँ जानवर व्यापारी से लेके दें हम जानवर, या गाँव के लोगों से जानवर लेके दें? सच में बात बताना, झूठ नहीं बोलना।
भाई मेरी गाल से मेरे दोस्त वीडियो दे दे तू ही मेरा भाई। हाँ जितनी व्यापारी माल सस्ता दे देना, हाँ गाँव वाला लोग सस्ता नहीं देना। वो क्या वजह है? क्या वजह उन्हें कुछ सेल करने की हाजत कहनी होनी। अच्छा लेकिन व्यापारी घेन कर दे, लेकिन उन्हें सेल करने, तोड़े आवे घाटा, तोड़े आवे नफा। अच्छा उन्हें बेचने। अच्छा लेकिन जितना तो 5-7 हजार व्यापारी सस्ता दे दी, इलाके वाला बंदा। आप कहाँ से लेके आते हैं? भाईजान मेरा अपना माल है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा आपका अपना माल है ना? अपना माल। ठीक है। अच्छा आज आप अपना माल है, आप कह रहे हैं सस्ता मिलता है, लेकिन आप सस्ता दे रहे हैं, व्यापारी से सस्ता मिलता महंगा मिलता, मुझे ये भाईजान सिर्फ मुंदरी भेड़ का कारोबार दोस्त। आप तो आप कहते हैं मैं व्यापारी नहीं हूँ, आप कहते हैं व्यापारी नहीं हूँ, मेरे अपने जाते जानवर है, आप खुद ही बता देना जानवर व्यापारी से लेके जन लेना चाहिए या गाँव के लोगों से? व्यापारी से किलो व्यापारी यार आप कहते हैं मेरे अपने जानवर, मैं व्यापारी भी नहीं हूँ, आप कहते हैं मैं जानवर सस्ता देता हूँ, लेकिन लेना तेरा नसीब की बात है, जो बात करे सीधी बात करे। अच्छा ये भी 3 भेड़े माशाल्लाह आपके सामने मेरे भी खड़ी हुए हैं, इन तीनों की भी डिमांड लेते हैं, इन तीनों की क्या डिमांड करते हैं और इनका क्या रेट बताते हैं। यार क्या डिमांड करें तीनों की? 23,000 देने कितने के हैं? 21,000 के। ये रेट आपको मंडी के ओरिजिनल रेट आपको मिलने के 21,000 25,000 ये रेट आपको मिल रहे हैं मेरे भाई। आप अभी से गोल्ड फार्मिंग करें, इंशाल्लाह आपको मिलेगा फ़ायदा। 28 तो 30,000 के। अच्छा इनका व्यापारी क्या रेट लगा रहे हैं? 20,000 लगा रहे हैं, 20,000 लगा रहे हैं मेरे भैया। देखिए गोश्त के हिसाब से लगाए ना, फिर भी इनका ज़्यादा रेट बनता है। और इनकी उम्र क्या है, मुँह से क्या है? 4 दिन। कितना टाइम का बना है? 3 महीने की प्रेगनेंट आपके सामने मालिक से खुद पूछ के इंशाल्लाह आपको बता रहा हूँ, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा।